Hello everyone and welcome back to Code with Riya. So this is the part 2 of inheritance, and in today's class we would be doing about multiple inheritance and multi-level inheritance. In the last lecture we had talked about inheritance, its advantage in groups. Also we had looked upon some of the types of inheritance also, that are single, multiple, multi-level, hybrid and hierarchical. Single inheritance we have already covered in the part 1. You can check out the link in the comment section also and in the description also. So let's start with the part 2. So multiple inheritance ke baare mein paise to I have already told you about it, but let's first write the definition. So in this, more than one class is inherited by another class. यहाँ पे another class का मतलब derived class है, by derived class. ठीक है. Now more than one class is inherited. That means that there are multiple base classes that are present in multiple inheritance. Multiple base classes. You can get a question in MCQs like, which inheritance supports multiple base classes or which inheritance has multiple derived classes. तो ये आपको पता होना चाहिए कि multiple base class की जब हम बात करते हैं, we are talking about multiple inheritance. But when we are talking about multiple derived classes, we are talking about hierarchical inheritance. ठीक है, इसको हम और ज्यादा डिटेल के अंदर करेंगे. Now multiple inheritance से हम क्या समझते हैं कि for example मेरे पास एक क्लास ए है, क्लास बी है, क्लास सी है. And for example, class D. If we go by the statement, it is saying that more than one class is inherited. That means the class that is being inherited is the base class. तो मेरे पास ये कौन सी class है? Base class हो जाती है. By another class, that is the derived class. तो मैंने यहाँ पर एक example लिया है, जहाँ पर हमने A, B and C, D चार classes लिए. जहाँ पे मैंने बोला that A class is inherited by D class. That means that A is acting as a base class. And D is acting as a derived. In the second case, I said that B class is inherited by D class. That means that B class is acting as a base class over here, and D class is again acting as a derived class. Now, when you come to the C, that is the third case, I said that C is also inherited by D. तो यहाँ पर हमारे पास जो C है, ये भी एक base class हो जाती है, और हमारे पास जो D है, वो again एक derived class हो जाती है. हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पर, दैट देर आर मोर देन वन क्लासेस दैट आर बीइंग इनहेरिटेड बाय डी क्लास. अगर मैं यहाँ पर ए बी एंड सी की जगह पे अगर सिर्फ ए एंड बी क्लास को भी अगर मैं इंक्लूड करती तो वो भी मल्टीपल इनहेरिटेंस में आता. बट अगर हम इसकी जगह पे सिर्फ ए क्लास को इंक्लूड कर रहे हैं, देन इट कम्स अंडर सिंगल इनहेरिटेंस, वेयर वन क्लास इज बीइंग इनहेरिटेड बाय ओनली सिंगल derived class. ठीक है, so I hope the difference between these three figures is clear to you. Now let's do one program on this concept also. तो हम basically क्या करने वाले हैं, हम एक addition का code लिखने वाले हैं. मैंने जब आपको single inheritance का code लिखवाया था, वहाँ पे भी हमने addition का ही लिया था. हम एक example को लेते हुए चलेंगे and we will see that how can we apply different types of inheritance in this single example. ठीक है, तो addition के लिए यहाँ पर हमको need होगी three classes. ठीक है, थ्री क्लासेस की नीड होगी. यहाँ पर व्हाट आई एम डूइंग, आई एम टेकिंग ए एंड बी एंड आई एम इनहेरिटिंग इट इनटू द सी क्लास. ठीक है, ए से हम एक वैल्यू को लेने वाले हैं, बी से हम सेकंड वैल्यू को लेने वाले हैं, थर्ड क्लास के अंदर हम क्या करने वाले हैं, एडिशन को प्रिंट करवाने वाले हैं. सो लेट्स गो टू द कंपाइलर एंड राइट द कोड. सबसे पहले वी विल बी राइटिंग आवर हेडर फाइल हैश इंक्लूड iostream .h हम इंक्लूड नहीं करते, एंड यूजिंग नेम स्पेस std. अब यहाँ पर सबसे पहले हम क्लास ए बनाने वाले हैं. आप क्लासेस का नेम कुछ भी रख सकते हो अपने हिसाब से. नाउ प्रोटेक्टेड सेक्शन के अंडर में विल बी डिफाइनिंग, विल बी डिक्लेयरिंग अ वेरिएबल. फॉर एग्जाम्पल ए इज द नेम ऑफ द वेरिएबल. देन इन पब्लिक सेक्शन हम एक फंक्शन बनाने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल void input. ठीक है, इसको हम डेफिनेशन यहीं पे प्रोवाइड कर सकते हैं, और एल्स यू कैन यूज द स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर एंड प्रोवाइड द डेफिनेशन टू दिस फंक्शन आउटसाइड द क्लास आल्सो. नाउ सी आउट एंटर रो नंबर. ठीक है, यहाँ पर हम नेक्स्ट लाइन के अंदर एंटर करवा देंगे ए के अंदर वाले. ठीक है, तो ये हमारा ए क्लास की डेफिनेशन हमने दे दी है. नाउ लेट्स मूव टू क्लास.
क्लास बी पे अब हम जाएंगे तो हमको यहाँ पे क्या करना है, क्या हमको क्लास बी का डिराइव्ड क्लास बनाना है या नहीं बनाना है। हमने यहाँ पर क्या देखा कि हमारे पास दो बेस क्लासेस है, एक तो ए बेस क्लास है और सेकंड बेस क्लास इज द बी बेस क्लास। हम यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखेंगे, नो विजिबिलिटी मॉडिफायर, नथिंग। ठीक है, जैसे हमने ए को डिक्लेयर करा है वैसे ही हम इसको भी डिफाइन करने वाले हैं। और इसके अंदर भी प्रोटेक्टेड सेक्शन के अंदर हम एक वेरिएबल बनाएंगे, इंट बी नाम से वेरिएबल बनाते हैं। पब्लिक सेक्शन के अंदर एक फंक्शन बनाने वाले हैं, वॉइड गेट डेटा में भी, देन इसमें भी सेम वैल्यूज को इनपुट करवाएंगे अपन, इंटर द नंबर एंड देन सी एन बी के अंदर एंटर करवा लेंगे वैल्यूज। ठीक है, नाउ लास्ट के अंदर हम एक सेमीकोलन को भी इंक्लूड करेंगे। नाउ हियर वी विल बी यूजिंग द विजिबिलिटी मॉडिफायर्स। नाउ सबसे पहले जिस क्लास को हम इनहेरिट करना चाहते हैं दैट इज क्लास ए। सबसे पहले मैं क्लास ए को इनहेरिट करना चाहती हूँ, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूंगी पब्लिक क्लास ए का नाम। ठीक है, नाउ हमने पढ़ा है मल्टीपल इनहेरिटेंस के बारे में, जहाँ पे मुझे दो बेस क्लास को इनहेरिट करना है, तो कॉमा करके हम सेकेंड अपनी क्लास का नेम लिख सकते हैं पब्लिक बी। ठीक है, इसका क्या मतलब है कि मैं सी क्लास के पब्लिक सेक्शन के अंदर क्लास ए के कंटेंट एंड क्लास बी के कंटेंट को इनहेरिट करना चाहती हूँ। ठीक है, अब वो प्रोटेक्टेड से पब्लिक के अंदर कैसे आते हैं, पब्लिक से पब्लिक में कैसे आते हैं, ये सारी की सारी बातें हम ऑलरेडी कर चुके हैं इन द टेबल ऑल्सो, वी हैड डिस्कस्ड अबाउट द टेबल। द टेबल इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट, इट कैन कम इन योर एमसीक्यूज ऑल्सो। नाउ कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, यहाँ पे पब्लिक सेक्शन के अंदर हम एक फंक्शन बनाने वाले हैं वॉइड डिस्प्ले, क्योंकि हम यहाँ पर जो एक्चुअल वैल्यू है हमारी उसको हम डिस्प्ले करवा देंगे। ठीक है, इसको डेफिनेशन दे देते हैं, सी आउट एडिशन इज, एंड यहाँ पर हम कर देंगे, हमने सबसे पहले क्या वैल्यू ली है ए एंड बी, तो यहाँ पर ए प्लस बी को हम क्या करवा देंगे आउटपुट की फॉर्म में लिख देंगे, एंड लास्ट में सेमीकोलन एंड देन इंट मेन सेक्शन पे जाएंगे। नाउ मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर के अंदर एक बात बताई थी कि जब भी हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हम हमेशा डिराइव्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं रादर ऑफ द बेस क्लास। क्यों ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि बेस क्लास के कॉन्टेंट्स कहीं ना कहीं से हम इनहेरिट कर रहे हैं। कौन इनहेरिट कर रहे हैं, डिराइव्ड क्लास उन्हें इनहेरिट कर रहे हैं, सो इनडायरेक्टली वी कैन यूज द कंटेंट्स ऑफ द बेस क्लास ऑल्सो। तो यहाँ पर हमारी डिराइव्ड क्लास है सी, लेट मी जस्ट राइट ओवर हियर कि हमारी जो क्लास ए है इट इज एक्टिंग एज अ बेस क्लास, और क्लास बी इज ऑल्सो एक्टिंग एज अ बेस क्लास, एंड हमारी जो सी क्लास है इट इज एक्टिंग एज अ डिराइव्ड क्लास, राइट क्लास। ऑल्सो यू कैन राइट मल्टी लेवल, मल्टीपल इनहेरिटेंस ओवर हियर, मल्टीपल इनहेरिटेंस। ठीक है, तो इस तरीके से आप एग्जाम के अंदर भी अगर लिख कर आओगे तो यही कॉमेंट्स का यहाँ पर यूज होता है, कॉमेंट्स हम इसीलिए पढ़ते हैं। नाउ हमने अपनी सी क्लास का नेम लिखा, लेट्स मेक वन ऑब्जेक्ट फॉर दिस सी वन, हमने यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाया डॉट, यहाँ पर हम सी वन डॉट यहाँ पर लिखते हैं, तो यहाँ पर हमको क्या हुआ थ्री फंक्शंस विजिबल हो जाते हैं यहाँ पर, वॉइड इनपुट दैट इज द फंक्शन ऑफ क्लास ए, गेट डेटा इट इज द फंक्शन ऑफ क्लास बी, एंड डिस्प्ले इज द फंक्शन ऑफ क्लास सी। सबसे पहले हमको इनपुट करवानी है वैल्यू, तो हम सबसे पहले इनपुट कर लेंगे, देन सी वन डॉट गेट डेटा टू गेट द वैल्यू ऑफ बी। ठीक है, एंड देन हम करवाने वाले हैं डिस्प्ले, सी वन डॉट डिस्प्ले करवा देंगे, लास्ट में अपन रिटर्न जीरो लिखकर एग्जीक्यूट द प्रोग्राम। ओके, सो लेट्स एंटर द नंबर्स, फॉर एग्जाम्पल आई एंटर फोर एंड फाइव, द एडिशन इज कमिंग आउट टू बी नाइन। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या करा, सबसे पहले हमने क्लास ए के फंक्शन को यहाँ पर कॉल करवाया, तो हमको वैल्यू लेनी है फोर यहाँ पर, एंड जब हमने क्लास बी के फंक्शन को कॉल करवाया तो भी हमको वैल्यू देनी थी, एंड लास्ट में हमारे पास एडिशन यहाँ पर प्रिंट होकर आया जो भी हमने वैल्यूज दी थी अकॉर्डिंग टू दैट। ठीक है, सो आई डोंट होप सो कि आप इस प्रोग्राम को और ज़्यादा डिटेल्ड के अंदर समझाने की ज़रूरत है, बिकॉज मैंने आपको हर एक स्टेप पे बताया है कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं और आउटपुट कैसे आ रहा है हमारे पास। ठीक है, नाउ लेट्स मूव टू द अनदर इनहेरिटेंस। हमने सिंगल इनहेरिटेंस कवर कर लिया है, मल्टीपल इनहेरिटेंस कवर कर लिया, नाउ वील बी कवरिंग अनदर इनहेरिटेंस दैट इज द मल्टी लेवल इनहेरिटेंस। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस वैसे आपने पहले से पढ़ा हुआ है ऑलरेडी,
में कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, पहले से हमने इसको कवर अप कर लिया है। सो मल्टीपल इनहेरिटेंस में क्या होता है, योर वन क्लास इज बीइंग इनहेरिटेड बाय अनदर क्लास एंड इन टर्न दैट क्लास ऑल्सो गेट्स इनहेरिटेड बाय अनदर क्लास। अब इसका मतलब क्या है, हमने क्या लिखा है यहाँ पर, हमने यहाँ पर लिखा है कि एक क्लास, सबसे पहले इसको हम विजुअली थोड़ा सा समझेंगे। वन क्लास इज बींग इनहेरिटेड बाय अनदर क्लास, दैट मीन्स अभी तो हमने बात करी है टू क्लासेस की, जो ए क्लास है बी क्लास ए क्लास को इनहेरिट कर रही है, ठीक है, एंड इन टर्न मीन्स कि हम बी की बात कर रहे हैं, दैट क्लास ऑल्सो गेट्स इनहेरिटेड बाय अनदर क्लास, दैट मीन्स अब यहाँ पर कोई सी क्लास आ गई है जो कि बी क्लास को इनहेरिट कर रही है, दैट मीन्स कि ए के जो भी कॉन्टेंट था, ए के जो भी फीचर्स थे, वो सारे के सारे हमारे पास बी क्लास के अंदर आ गए। ए के फीचर्स थे, फॉर एग्जाम्पल दिस वॉज द फीचर ऑफ ए, सो वेन वी टॉक अबाउट द फीचर्स ऑफ बी, तो इसके पास बी के फीचर्स आएंगे प्लस ए के फीचर्स आएंगे। नाउ जब हम सी क्लास की बात कर रहे हैं तो इसने किसको इनहेरिट करा है, इसने सिर्फ बी क्लास को इनहेरिट करा है, इसने ए क्लास को इनहेरिट नहीं करा, बट अगर देखा जाए तो इसने इनडायरेक्टली ए को भी इनहेरिट कर लिया है। हमने फिजिक्स में बहुत बार ये पढ़ा है दैट इफ ए इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बी एंड बी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सी, देन सी इज ऑल्सो डायरेक्टली प्रपोर्शनल टू ए, ठीक है। यहाँ पर अभी हम फिजिक्स की बहुत ज्यादा बात नहीं कर रहे हैं, आई एम जस्ट गिविंग यू एन एनोलॉजी कि हम यहाँ पर कर क्या रहे हैं। दैट इफ बी क्लास इज इनहेरिटिंग द क्लास ए एंड सी इज इनहेरिटिंग द क्लास बी, तो सी के पास हमारे पास तीनों क्लास के जो फीचर्स हैं वो हमारे सी क्लास में होने वाले हैं, इसके पास सी के भी फीचर्स होंगे प्लस बी के फीचर्स होंगे यहाँ पर, और बी के पास क्या है, बी है प्लस ए है, तो इसके पास ए के भी फीचर्स आ गए, बी तो इसने इनहेरिट करा ही है और सी के फीचर्स तो इसके पास खुद ही आएंगे, ठीक है। तो इसको भी हम एक बार प्रोग्राम में करके देखते हैं, एडिशन का ही प्रोग्राम करने वाले हैं, सेम प्रोग्राम करने वाले हैं बट इन अ डिफरेंट वे, ठीक है। मैं आपको एक न्यू स्लाइड पे लिख कर दिखा देती हूँ प्रोग्राम को। सबसे पहले अपनी हेडर फाइल्स देन यूजिंग नेम स्पेस एसटीडी, ठीक है। अब यहाँ पर एक नेम स्पेस एसटीडी, यस। अब यहाँ पर हमने एक क्लास बनाई, ए क्लास ए बनाई। अब इसके जो भी कंटेंट्स हैं वो हम मल्टीपल वाले से ले लेते हैं, एक बार सेम ही चीजें हैं, जस्ट टू सेव द टाइम आई एम डूइंग दिस। तो प्रोटेक्टेड के अंदर हमने इंट ए एक वेरिएबल बना लिया, पब्लिक सेक्शन के अंदर हमने एक फंक्शन बनाया जो कि ए की वैल्यू को यूजर से इनपुट करवाने वाला है, ठीक है, ये हो गया। नाउ क्लास बी बनाते हैं, हियर क्लास बी इज इनहेरिटिंग क्लास ए, यहाँ पर हम लिख देते हैं पब्लिक ए, अपने क्लास का नेम हमने यहाँ पर लिख दिया। नाउ क्लास बी के अंदर भी हम सेम चीजें करने वाले हैं, बी की वैल्यूज को हम लेने वाले हैं यहाँ पर। तो प्रोटेक्टेड सेक्शन के अंदर हमने बी एक वेरिएबल बनाया, पब्लिक सेक्शन के अंदर हमने बी की वैल्यूज को इनपुट करवा लिया यूजर से। नाउ एक क्लास सी बनाएंगे यहाँ पर, नाउ क्लास सी किसको इनहेरिट कर रही है, क्लास बी को इनहेरिट कर रही है, पब्लिक बी, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पर फिर हम एक पब्लिक सेक्शन के अंदर एक फंक्शन बना देंगे void display and then we will get cout addition is this and यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, a plus b, a की values जो हमने class a के अंदर input करवाई है, b की values जो हमने class b के अंदर input करवाई है, don't get confused over here and then int main section के अंदर। now हमारे पास यहाँ पर confusion यह आता है that here we are having two base classes and two derived classes. इसको थोड़ा सा हम analyze करते हैं कि हमने यहाँ पर करा क्या। हमने यहाँ पर class A बनाई and then हमने लिखा class B public A, class C बनाई and then हमने लिखा यहाँ पर public B। अब इन तीनों ही cases को हम थोड़ा सा analyze करेंगे यहाँ पर।
जब फर्स्ट केस की हम बात करते हैं तो हमारी जो क्लास ए है इट इज एक्टिंग एज अ बेस क्लास फॉर क्लास बी, जहां पर क्लास बी हमारी डिराइव्ड क्लास की तरह काम कर रही है, ठीक है। सेकेंड केस हमारे पास आता है व्हेन क्लास बी इज एक्टिंग एज अ बेस क्लास एंड क्लास सी इज एक्टिंग एज अ डिराइव्ड क्लास। अब क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि हम ऑब्जेक्ट किस क्लास के लिए बनाए, क्योंकि एक जगह पे तो क्लास बी डिराइव्ड है लेकिन दूसरी जगह क्लास बी हमारी बेस क्लास बन जाती है। तो इस सिनेरियो के अंदर हम देखते हैं कि हमारी जो एंड में क्लास है वो कौन सी है जो कि सिर्फ और सिर्फ डिराइव्ड है, इट इज नॉट बेस ओनली डिराइव्ड क्लास। सो अगर हम यहाँ पर ओनली डिराइव्ड क्लास की बात करें तो हमारे पास आती है क्लास सी। क्लास सी इज द ओनली क्लास ओवर हियर दैट इज डिराइव्ड, बट हमारे पास जो क्लास बी है वो बेस क्लास की तरह भी एक्ट कर रही है, वो डिराइव्ड क्लास की तरह भी एक्ट कर रही है, ठीक है। और हमारा जो प्रोग्राम है जो हमारी सी प्लस प्लस है वो बॉटम अप अप्रोच को फॉलो करती है। सो अगर हम बॉटम से देखेंगे क्लास ए, क्योंकि जब हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो हम अपनी क्लास सी के लिए बनाने वाले हैं, तो हम क्लास सी पे आएंगे सबसे पहले वो पड़ेगा पब्लिक बी। तो क्लास सी के लिए पब्लिक बी दैट इज द क्लास बी विल एक्ट एज अ बेस क्लास। और अगर क्लास बी एक बार बेस क्लास बन गई तो आप बी का तो ऑब्जेक्ट बना ही नहीं सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा प्रोग्राम रन कर रहा होगा। देन यहाँ पर एक अपन ऑब्जेक्ट बनाएंगे, सी वन नेम से ऑब्जेक्ट बनाते हैं और सी वन डॉट करेंगे सबसे पहले। हमारे पास यहाँ पर वापस से हमको तीन फंक्शंस मिल रहे हैं। तीन क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि हमने यहाँ पर जब बी क्लास को इनहेरिट करा तो हमारे पास ऑलरेडी ए क्लास के सारे फीचर्स एक्सेसिबल हो चुके हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पर करने वाले सी वन डॉट इनपुट सबसे पहले एंड देन करेंगे सी वन डॉट गेट डेटा, इसके बाद सी वन डॉट डिस्प्ले, ठीक है। लास्ट कर देंगे रिटर्न जीरो एंड गेट्स ओके। सो द आउटपुट इज एंटर द नंबर, फॉर एग्जांपल आई एंटर्ड 3 and 10, सो द एडिशन इज 13। एंटर द नंबर फॉर 3 दैट इज द फंक्शन ऑफ क्लास ए, एंड जब हमने 10 एंटर करा दैट वॉज द फंक्शन ऑफ क्लास बी, एंड एडिशन हमको मिला है बाई क्लास सी, ठीक है। तो हम ये देख रहे हैं कि हमने एडिशन प्रोग्राम को, सिंगल प्रोग्राम को हमने 3 डिफरेंट इनहेरिटेंस अभी तक करके देखा है एंड एवरी टाइम द रिजल्ट रिमेन सेम। तो अगर आपके पास इनहेरिटेंस का एक क्वेश्चन आता है एंड द क्वेश्चन इज ऑफ 5 मार्क्स, और अगर आपको बोला जाए कि आपको इनहेरिटेंस का ही लिखना है एंड यू कैन यूज एनी टाइप ऑफ इनहेरिटेंस ओवर देयर, तो आप कोई सा भी यूज कर सकते हो, जो भी आपको फिजिबल लगे, जो भी आपको ईजी लगता है यूज करना वो आप यूज कर सकते हो। बट मेक श्योर कि जो भी इनहेरिटेंस आप लिख रहे हो आपको उसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। आफ्टर राइटिंग द प्रोग्राम ऑल्सो यू शुड एटलीस्ट राइट 2 to 3 lines अबाउट द प्रोग्राम, वॉट आर वी एक्चुअली डूइंग इन इट, ठीक है। ऑल्सो आउटपुट तो हम लिखते ही है। सो या दैट्स ऑल फॉर टुडे। Subscribe the channel if you are new to the channel and don't forget to hit the bell icon. Thanks for watching this video and I'll meet you in the next video. Thank you so much.